बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल कुक विद मिसबा। आज आपके साथ मैं शवारमे की रेसिपी शेयर कर रही हूँ मेरे होममेड शवारमा मसाले के साथ। चलें, सबसे पहले मैं आपको अज्जा दिखा देती हूँ। मैंने यहाँ पर चिकन के ब्रेस्ट के पीसेस लिए हैं और इनको इस तरह से फ्लिट की शक्ल में काट लिया है। आप चाहें तो लेग और थाई के पीस भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ब्रेस्ट जो है ये लीन मीट होता है, इसमें फैट बहुत ही कम होती है, 2% फैट होती है इस चिकन में, इसलिए मैं इसके साथ थोड़ा सा ऑयल इस्तेमाल करूंगी जिससे मैरिनेशन अच्छी तरह से चिपक जाएगी। इसके साथ जाएगा थोड़ा सा दही, लीमू का रस। यहाँ पर मेरे पास शवारमे का मसाला है मेरा होममेड, आपको रेसिपी में नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। लहसुन का पेस्ट, हल्दी, विनीगर यानी कि सिरका, नमक, धनिया पाउडर। चलिए अब इसकी मैरिनेशन शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे दही डाल लूंगी, लीमू का रस, शवारमे का मसाला गया, धनिया, लहसुन का पेस्ट, हल्दी, नमक, विनीगर। इस तमाम मसाले को मैं हाथ की मदद से मिक्स कर लूंगी। यहाँ पे सब मसाला मैंने मिक्स कर लिया है। मैं इसमें थोड़ा सा ऑयल शामिल करूंगी और अब इसमें चिकन शामिल करूंगी। तमाम चिकन को हम मसाला लगाते जाएंगे। अगर आप लेग और थाई के पीस इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसको ज़रूर आप हमर के साथ थोड़ा थोड़ा सा स्मैश करेंगे ताकि इक्वली मसाला हर जगह पे पहुंच जाए, वरना कहीं से चिकन बहुत ज़्यादा मोटा होगा और कहीं से पतला होगा। इस सारे चिकन को मैं वापस इसी बोल में शामिल कर दूंगी। किसी भी क्लीन फिल से इसको मैं कवर करके फ्रिज में रख दूंगी ओवरनाइट के लिए। मैरिनेट होने के लिए आप चाहें तो इसे कम से कम 4 से 5 घंटे ज़रूर रखें। इंशाल्लाह सुबह आपको ओवन में से कुक करके दिखाएंगे। ओके जी, चिकन यहाँ पर ओवरनाइट मैरिनेट हो चुका है। इसका शवारमा बनाने के लिए मैं चंद कुछ लकड़ी की और ये 2 स्टील की मेरे पास स्क्यूवर स्टिक हैं, इनको इस्तेमाल करूंगी। यहाँ मेरे पास एक लीड है मेरे डोल का, बिल्कुल ऑप्शनल है, मैं तजर्बाती तौर पे इसे इस्तेमाल कर रही हूँ। प्याज और आलू के ऊपर बहुत अच्छी बेस बन जाती है, इसकी ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर मेरे पास एक प्याज है जिसे मैंने 2 हिस्सों से काट लिया है। इसके अंदर से स्टील की स्क्यूवर स्टिक को गुजार कर ऊपर शवारमा लगाएंगे। ओके जी, अब इसकी बेस बन गई है। स्टील के स्क्यूवर के ऊपर मैं आस्ता आस्ता से चिकन लगा दूंगी। लकड़ी की कुछ स्क्यूवर इसमें लगा दूंगी ऊपर से नीचे तक, जिससे चिकन की बाइंडिंग रहेगी। ये आपके नीचे प्याज तक जानी चाहिए। ये इस तरह से बाकी सारी मैरिनेशन मैं ऊपर लगा दूंगी और पकने के बाद मैं इन स्टिक को अंदर से निकाल दूंगी और इसे इसी तरीके से सर्व करूंगी टेबल पे। सबसे नीचे वाला ओवन का रैक मैं ऑन करूंगी। इसको मैं ओवन में 180 डिग्री पर बेक करूंगी तकरीबन 1 से 1.5 घंटे के लिए। दरमियान में हम इसे चेक करेंगे और जितना भी इसका लिक्विड नीचे गिर रहा है, पानी निकल रहा है चिकन का, उसे वापस चम्मच से उठा के ऊपर डाल देंगे। अगर आपके पास ओवन मौजूद नहीं है तो आप इसी चिकन को फ्राई पैन में फ्राई करेंगे। एक एक स्लिट को अलग अलग से फ्राई करेंगे और उसे छुरी से काट लेंगे और फिर इसे शवारमा ब्रेड में या सैलड के साथ इस्तेमाल करेंगे। ओके, अब मैं इसकी कुकिंग स्टार्ट करती हूँ, फिर आपको दिखाते हैं। ओके जी, शवारमा यहाँ पर कुक हो गया है। अब आपको इसकी कटिंग करके दिखा देते हैं। ये शवारमे का पेपर लेंगे। मैं नान में बना रही हूँ, आप शवारमा ब्रेड में भी बना सकते हैं। मुझे यहाँ पे अवेलेबल नहीं थी तो मैं इसलिए नान में बना रही हूँ। इसके ऊपर मैं चिकन रखूंगी इस तरह से। यहाँ मेरे पास गार्लिक और यानी कि लहसुन और हरे धनिए की चटनी है मेरी होममेड। आप चाहें तो मायोनीज या कोई भी दूसरी सॉस लगा सकते हैं। साथ ये सैलेड है। शवारमा काट कर मैंने आपको डिश आउट कर दिखा दिया है। इसे नान में भी बनाकर दिखा दिया है। आप इसे शवारमा ब्रेड में भी बना सकते हैं। रेसिपी कार्ड उर्दू और इंग्लिश में आपको वीडियो के आखिर में मिल जाएगा। दुआ में याद रखिएगा। जज़ाकल्लाह खैर। अल्लाह हाफिज।